अस्सलाम वालेकुम, होप यू ऑल आर फाइन एंड डूइंग अमेजिंग। आजकल मानसून स्टार्ट हो चुका है तो बारिशों का सीज़न है, तो कुछ भी क्रिस्पी खाने का दिल करता है, तो मैंने सोचा कि पकौड़ों की जगह कुछ नया बनाया जाए। तो मैंने ये बीफ की रेसिपी ट्राई की है, तो आप लोग इसे लाज़मी ट्राई कीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैंने बीफ को 2 कप पानी के अंदर डाल के कुकर के अंदर मिर्च, नमक, हल्दी, जो बेसिक से मसाले हैं वो डाल के मैंने इसको बिल्कुल टेंडर सा इसको गला लिया और इसका पानी उसी के अंदर मैंने खुश्क कर लिया। उसके बाद एक बाउल में मैंने एक अंडा फेंटा, उसके अंदर जो है हम लोग थोड़ा-सा कॉर्नफ्लोर डालेंगे, यानी कि 3 से 4 चम्मच मैंने इसके अंदर कॉर्नफ्लोर डाला। साथ में मैंने जो हमारे मसाले हैं, कुटी हुई लाल मिर्च आधा चम्मच से थोड़ा कम नमक अकॉर्डिंग टू योर टेस्ट, और काली मिर्च 1/4 टीस्पून जो है वो मैंने इसके अंदर डाली। उसके अंदर बाद जो है मैंने इसके अंदर थोड़ा-सा सोया सॉस और थोड़ा-सा चिली सॉस डाला। तो इन सारे मसालों को डालने के बाद जो हमारा बीफ था, जो बहुत अच्छे से गला हुआ था, उसको मैंने इसके अंदर डाल के थोड़ा-सा अच्छे से इसकी कोटिंग करके हम लोग इसको 15 से 20 मिनट के लिए रेस्ट देंगे, ताकि सारा मसाला जो है वो इसके अंदर रच बस जाए। अच्छा, कुछ लोग जो है कॉर्नफ्लोर डालते हैं, कुछ बेसन के साथ भी अच्छे लगते हैं, लेकिन कॉर्नफ्लोर के साथ ज़्यादा मज़े का टेस्ट आता है। 20 मिनट हो चुके थे और बारिश ज़ोर-शोर से जारी थी, तो मैंने सोचा कि चलिए जल्दी-जल्दी से इसको फ्राई करें और ये बारिश के साथ एंजॉय करें। अच्छा, तेल जो है, ऑयल यानी कि वो अच्छे से गर्म होना चाहिए और इसको आपने लो टू मीडियम फ्लेम पे पकाना है। हाई फ्लेम पे नहीं बना, वो बाहर से बिल्कुल एकदम से जल जाएँगे। हल्के फ्लेम पे आप इसको बनाएँ, ताकि उसका जो टेस्ट है वो अंदर तक रहे। और इसको बनाते ही जैसे ही बनाएँ, फ़ौरन से आप इसको या तो किसी पेपर के ऊपर या टिश्यू के ऊपर निकालें, ताकि इसका ऑयल जो है वो सारा वो उसके अंदर एब्ज़ॉर्ब हो जाए। अच्छा, ये हमारे बन चुके हैं। इसको मैंने केचप और रायते के साथ सर्व किया था। दे टर्न्ड आउट अमेज़िंग, अल्हम्दुलिल्लाह। आप लोग लाज़मी ट्राई कीजिएगा, सब्सक्राइब लाज़मी कीजिएगा। ओके जी, अल्लाह हाफ़िज़।